आज सुबह 5 बजे हमारे घर के बाहर कोई था, क्योंकि मुझे कब से रोने की आवाज आ रही थी। पहले तो सोचा नहीं जाऊं, डर भी लग रहा था, फिर भी मैं देखने चली गई। अंदर से देखा तो कुछ भी नहीं दिखाई दिया। कुंडी खोली, नीचे देखा तो एक छोटा बिल्ली का बच्चा रो रहा था, जो अंदर आने की जिद कर रहा था। पहले मैंने इसको पकड़ा, बाहर लेके गई, पूरी इसकी मम्मी को ढूंढा, जो मुझे कहीं भी नहीं दिखी। शायद ये कहीं भटक के आ गया। हस्बैंड उठे और वो भी यही बोले, बेचारा पता नहीं कहाँ से आ गया इतना छोटा बच्चा। बच्चे उठे, इतने खुश हुए कि जैसे कि एक नया खिलौना आ गया हो घर पे। इसको मैंने दूध में रोटी दी तो ये जल्दी से खा गया, क्योंकि ये बहुत भूखा था। फिर कहीं जाके चुप से सो भी गया। अब हमने तो मन बना लिया था कि इसको हम अपने पास ही रखेंगे, क्योंकि कहीं छोड़ भी नहीं सकते थे, बाहर कुत्ते इसको काटने आ रहे थे। तो इसको मैंने अच्छे से इसका मुंह कान वान साफ किए। तभी हस्बैंड बोले तूने इसको ठंड से मार दिया। उन्होंने इसको ड्रायर से सुखाया। हम इसके साथ खेलने लगे, दूध पिलाए। तभी हस्बैंड बोले इसकी मम्मी और भाई बहन तो वहाँ पे, इसको वहीं छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये वहीं पे खुश रहेगा। और मुझे ना इतना बुरा लग रहा था, समझ ही नहीं आया कि एक ही दिन में से इतनी अटैचमेंट कैसे हो गई।